अस्सलाम वालेकुम। ये आज हमारे चूज़ों की वैक्सीन जो है वो कंप्लीट हो गई है 3 दिन की। तो आज देखिए माशाल्लाह चूज़े किस तरह से एक्टिव ठहरे हैं। तो जब भी आप चूज़े लें तो उसकी वैक्सीन लाजमी कराएं। वैक्सीन के बगैर जो है चूज़े जो है वो ठीक नहीं पलते। तो आपको काफ़ी मुश्किल होगी वैक्सीन अगर नहीं की तो अगर आपको वैक्सीन के बारे में कोई मालूमात हासिल करनी हो कुछ भी तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। तो देखें माशाल्लाह माल किस तरह से एक्टिव ठहरा है। हम आपको शुरू से एंड तक की मुकम्मल वीडियो देंगे। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी डेली की अपडेट मिलती रहे और आपको भी इस चीज़ में तजर्बा हो कि चूज़ों को किस तरह से घर पे पाला जाए और किस तरह से इससे आमदन एक अच्छी इनकम हासिल की जाए। तो देखें माशाल्लाह से किस तरह से हमारा फ्लाग बिल्कुल एक्टिव ठहरा है, आप देख सकते हैं। अगर आपको चूज़े लेने हैं तो भी हमसे रब्ता कर सकते हैं। स्क्रीन पर हमारा नंबर आ रहा होगा आपको, तो आप इस नंबर को देखकर हमसे रब्ता करें। हमारा ये नंबर बल्कि अपने मोबाइल में सेव कर लें। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी है, आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसी नंबर पर हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी बने हुए हैं, तो आप हमें मैसेज करें, हमें कॉल करें। देखिए माशाल्लाह किस तरह ये हमारा एक्टिव चूज़ा है। तो इन चूज़ों की वीडियो डेली आपको मिलेगी इंशाल्लाह हम अंडों तक की वीडियो आपको देंगे। पहले दिन से लेकर और अंडे तक की वीडियो, उसके बाद भी तो ये मुकम्मल वीडियो आपको इस चैनल पे मिलेगी और मुकम्मल वैक्सीन की वीडियो भी मिलेगी और मुकम्मल इसको पालने का तरीका, हर चीज़ आपको मिलती रहेगी। माशाल्लाह हमारा फ्लाग जो है डेली की वीडियो आपको मिल रही है इस फ्लाग की। तो हमारे इस YouTube चैनल पर हमारे साथ रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। देखें माशाल्लाह हमारा फ्लाग किस तरह एक्टिव है। ये डेली की वीडियो आपको इस चैनल पे मिलेगी। ये पहले दिन से लेकर और अंडों तक की वीडियो जो है आपको इस चैनल पे मिलेगी। हमारे पास माशाल्लाह हर क्वालिटी के चूज़े दस्तयाब हैं, लेकिन इस ब्रीड के चूज़े जो हैं बहुत मुनाफा बख्श होते हैं, क्योंकि ये वो ब्रीड है जो कि डेली अंडा देती है। तो देखें माशाल्लाह हमारे पास फ्लाग जो है बहुत ही एक्टिव ठहरा है। देखें माशाल्लाह किस तरह से हमारे चूज़े भाग रहे हैं और देखें क्योंकि इनकी वैक्सीन जो है वो मुकम्मल हो गई है। देखें माशाल्लाह किस तरह आपको इस चैनल पर मुकम्मल तफसील के साथ एक एक चीज़ बताई जाएगी कि किस तरह से चूज़ों को पाला जाता है, किस तरह से उनकी वैक्सीन की जाती है और किस तरह से उनको किस माहौल में रखें, क्या टेम्परेचर हो। किस तरह से उसको पानी दिया जाता है और कब कब उसको कौन से नंबर की फीड दी जाती है, वो सब कुछ आपको इस चैनल पर हमारी वीडियोस में मिलेगा। तो हमारी वीडियो को सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें। कोई भी सवाल आपने पूछना हो तो हमसे रब्ता करें।
कमेंट सेक्शन में जो है अपने सवालों को टाइप करें, हम आपके तमाम सवालों का जवाब देंगे इंशाल्लाह। तो देखें माशाल्लाह किस तरह हमारे चूज़े एक्टिव है।